ये जो आपको कैमरा के जूम के साथ एक आवाज़ आई है, दिस इज कॉल्ड अ साउंड इफेक्ट। और आज मैं आपके लिए साउंड इफेक्ट्स हलवा कर दूंगा। सो नंबर 1 पे है हमारे पास वूशेस। जरा इधर आना। ये जो आपने जूम के साथ एक आवाज़ सुनी है, दिस इज कॉल्ड अ वूश एंड इट्स रियली इंपॉर्टेंट टू शो केस मूवमेंट इन द वीडियो। अब जरा पीछे जाना, क्योंकि हम बात करने लगे हैं राइजर के बारे में। और राइजर का मतलब है कि ये मैंने इंटेंसिटी बिल्ड की एंड ड्रॉप। दिस इज रियली इंपॉर्टेंट, जहाँ पे आपने किसी चीज़ को इंटेंसिफाई करना होता है, कोई एनर्जी शो करनी होती है। एंड स्पीकिंग ऑफ दैट, लेट्स मूव टू हिट्स, जिसका मतलब होता है रुको। ये जो आपने रुको के साथ एक एक्सप्लोजन की आवाज़ सुनी है, दिस इज कॉल्ड अ हिट। नाउ इफ यू वांट माय पर्सनल साउंड इफेक्ट्स पैक विद 50+ SFX completely for free, then just comment the word SFX and I'll personally send it to you.